सुनो, ये तो टाटा नेक्सॉन लग रही है। इतनी अंदर जंगल में लगता है कई सालों से यहीं खड़ी है। क्या इसे वापस चलाया जा सकता है? कोशिश किए बिना कैसे पता चलेगा? पहला काम सफाई, तभी पता चलेगा असली नुकसान कितना है। इतनी गंदगी के बाद भी इसका इंटीरियर बचा हुआ है। हर खराबी की एक वजह होती है और हर वजह का इलाज भी। इतनी मेहनत के बाद ये फिर से नई जैसी लगेगी। हर खराबी की एक वजह होती है और हर वजह का इलाज भी। इतनी मेहनत के बाद ये फिर से नई जैसी लगेगी। जब पहली बार इसे देखा था, लगा था शायद अब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन मेहनत और धैर्य से बहुत वापस पाया जा सकता है।